3 दिन तक बारिश के बाद हर जानवर सुरक्षित थे, लेकिन गधा भूख और पछतावे की आग में तड़प रहा था। बारिश अब रुकने का नाम नहीं ले रही थी और जंगल की जिंदगी बदलने लगी। गधे भाई, देखो बादल छा रहे हैं, बरसात आने वाली है। बरसात में बाहर निकलना मुश्किल हो जाएगा। तुम भी अभी से खाना इकट्ठा कर लो। अरे बकरी बहन, तुम्हें तो हर वक्त टेंशन रहती है। मैं तो बारिश में झूम झूम कर गाने वाला हूँ। खाना वाना की चिंता मैं नहीं करता। तुम्हारा ये मजाक कल तुम्हें रुला देगा। बरसात कई दिन चलेगी, कुछ मिलना आसान नहीं होगा। आज मेहनत कर लो, वरना पछताना पड़ेगा। तुम तो हमेशा डराती रहती हो। जंगल में हर तरफ घास ही घास है। मैं तो मौज मस्ती में जीऊंगा। हम सब मेहनत कर रहे हैं ताकि कल भूखे ना रहें। समझदारी इसी में है कि वक्त पर तैयारी हो। मुझे डर है तुम बड़ी मुश्किल में फंसोगे। मुझे किसी चीज की फिक्र नहीं। मेरे लिए आसमान से भी इंतजाम आ जाएगा। तुम चाहो तो परेशान होती रहो। गधे भाई, ये बादल देखे, बरसात नजदीक है। मैंने तो पहले से ही खाना जमा कर लिया है। तुमने कुछ इंतजाम किया या नहीं? लोमड़ी बहन, तुम भी वही राग अलाप रही हो। सब खाना वाना इकट्ठा करने में लगे हैं, पर मैं तो मस्ती में जीने वाला हूँ। तुम ये समझ क्यों नहीं रहे? बरसात खेल नहीं है, भूख बहुत बड़ी सजा है। समझदारी इसी वक्त काम आती है। तुम सब की बातें एक जैसी हैं। मुझे तो इसमें कोई खतरा नजर नहीं आता। तुम सब परेशान हो, पर मैं आजाद हूँ। गधे, ये आजादी कल तुम्हें रुलाएगी। कुदरत का नियम है, जिसने मेहनत की वही बचेगा। तुम्हारी ये लापरवाही खतरनाक है। अरे, तुम भी भविष्यवक्ता बन गई हो। मुझे भूखा कौन रहने देगा? इस जंगल में बरसात आएगी तो और घास उगेगी। बकरी और लोमड़ी का समझाना भी गधे पर बेअसर रहा। वो अपनी हंसी और मौज में खोया रहा, जबकि बारिश का तूफान धीरे धीरे नजदीक आ रहा था। देखो भालू भाई, ये समय बहुत कीमती है। बरसात आने से पहले जितना संभव हो उतना जमा करना होगा, वरना कई दिन भूखे रहना पड़ेगा। बिल्कुल सही कहा। बरसात में बाहर निकलना मुश्किल है। मैं तो जितने फल मिले सब रख लूंगा। कल को किसी और पर निर्भर नहीं रहना चाहिए। अरे वाह, तुम दोनों तो मजदूरों जैसे लग रहे हो। दिन रात यही बोझ उठाते रहोगे क्या? जिंदगी मौज के लिए है, काम के लिए नहीं। गधे भाई, ये मजाक का वक्त नहीं है। तुम्हें भी अब तक समझ जाना चाहिए। कल जब भूख लगेगी तो हंसी नहीं आएगी। हम सब मेहनत कर रहे हैं ताकि सुरक्षित रहें, लेकिन तुम सबको हंसी का पात्र बना रहे हो। ये लापरवाही तुम्हें बहुत महंगी पड़ेगी। तुम सब मुझे डराते हो, लेकिन मैं डरने वाला नहीं। जंगल में घास की कोई कमी नहीं है। मैं तो बारिश में भी झूमकर गाऊंगा। गधे, तुम क्यों समझ नहीं रहे? बरसात महीनों तक चल सकती है। आज तैयारी नहीं की तो कल हाथ मलते रहोगे। बंदर भाई, तुम भी वही उपदेश दे रहे हो। मैं तो कहता हूँ, ज्यादा सोचना ही सबसे बड़ी बीमारी है। मुझे किसी इंतजाम की जरूरत नहीं। गधे ने गाय, भालू और बंदर सबकी बातों को हंसी में उड़ा दिया। जंगल भर में मेहनत का माहौल था, लेकिन गधा अकेला था जो मस्ती में खोया था। अरे देखो, बारिश शुरू हो गई। अब तो बाहर निकलना भी आसान नहीं रहेगा। जिसने तैयारी नहीं की वो फंस जाएगा। हाँ, सब जल्दी जल्दी अपने घर पहुंच जाओ। बरसात की पहली बूंदें हमेशा तूफान की आहट होती है। अब बाहर रहना खतरे से खाली नहीं। वाह, कितनी मजेदार बारिश हो रही है। देखो, मैं कैसे बूंदों में नाच रहा हूँ। तुम सब डरपोकों, बारिश का मजा लेना सीखो। गधे भाई, यही तुम्हारी सबसे बड़ी गलती है। बरसात खेल नहीं, एक परीक्षा है। आज की मौज कल तुम्हें रुलाएगी। तुम सबका यही हाल है। हर वक्त डर का नाम लेते हो। मैं तो कहता हूँ, भगवान ने सबको दिया है। मुझे क्यों चिंता करनी चाहिए? चिंता नहीं, समझदारी जरूरी है। बरसात कई दिनों तक चल सकती है। बाहर की हरियाली बस आंखों का धोखा है। गधे, अब भी वक्त है, संभल जा, वरना बारिश का ये पानी तेरी भूख का तूफान बनेगा। तेरे पास कुछ नहीं है, ये तो खुद जानता है। तुम सब बस मुझे नीचा दिखाना चाहते हो। मेरी किस्मत मुझसे बेहतर है। मैं देख लूंगा, कैसे भी रह लूंगा। बारिश अब रुकने का नाम नहीं ले रही थी और जंगल की जिंदगी बदलने लगी। सभी जानवर सुरक्षित थे, लेकिन गधे की हंसी अब धीरे धीरे थमने लगी थी। हे भगवान, ये बारिश तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही। हर तरफ पानी ही पानी है। खाने का एक टुकड़ा भी नहीं।
पेट में आग लगी है। क्या करूं समझ नहीं आ रहा। गधे, देखा ना मैंने क्या कहा था? हम सब ने मेहनत करके इंतजाम किया। अब तू परेशान है क्योंकि तूने कुछ नहीं सोचा। बंदर भाई, मैं तो इसे मजाक समझ रहा था, लेकिन ये भूख अब मेरी जान ले रही है। काश मैंने तुम्हारी बात मान ली होती। गधे, तूने सबको बेवकूफ समझा, अब वही बेवकूफ तेरे गले पड़ गई है। तू इस तूफान में अकेला है और यही तेरी गलती है। गधे, मेहनत का फल हमें आज मिल रहा है। हम आराम से बैठे हैं, खाना खा रहे हैं, लेकिन तेरे पास तो खाली पेट और पछतावा है। भालू भाई, मैं अब पछता रहा हूँ, पर बारिश ने मुझे घेर लिया है। कहीं से भी राहत नहीं मिल रही। हमने पहले ही कहा था कि समझदारी जरूरी है। आज हम सुरक्षित हैं क्योंकि हमने सुना। तूने सिर्फ हंसी उड़ाई और आज सजा भुगत रहा है। सच में ये सजा बहुत बड़ी है। भूख इंसान को तोड़ देती है। काश मैं वक्त पर मेहनत कर लेता। लगातार 3 दिन तक बारिश के बाद हर जानवर सुरक्षित थे, लेकिन गधा भूख और पछतावे की आग में तड़प रहा था। लोमड़ी बहन, मैं सच में बहुत भूखा हूँ। मेरे पास ना घास बची है ना ताकत। कृपा करके थोड़ी मदद कर दो। गधे, तूने सबकी चेतावनी समझी ही नहीं। आज तो मेरे पास आया है क्योंकि तेरा घमंड टूटा, लेकिन मदद करने से पहले सोच, क्या तूने हमें कभी सुना? हाँ लोमड़ी, मैं मानता हूँ कि मेरी गलती है। मैंने सबकी सलाह को मजाक समझ लिया था। अब मुझे सजा मिल रही है। गलती मानना अच्छी बात है गधे, लेकिन मदद पाने के लिए मेहनत भी करनी पड़ती है। क्या तू अब मेहनत करेगा? हाँ, अब मैं समझ गया हूँ कि आलस का अंजाम क्या होता है। मैं मेहनत करने के लिए तैयार हूँ, बस मुझे थोड़ा सहारा चाहिए। लोमड़ी सही कह रही है गधे। हम सब ने मिलकर बरसात से पहले मेहनत की। अगर तू अब सच में बदलना चाहता है तो हम तुझे सिखाएंगे। भालू भाई, अब मैं सीखना चाहता हूँ। मैं अपनी गलती सुधारना चाहता हूँ। मुझे भी मौका दो। ठीक है गधे, मौका तुझे मिलेगा, लेकिन याद रखना ये आखिरी बार है। अब तू हमारी मदद से मेहनत करना सीख। गधे ने पहली बार दिल से अपनी गलती मानी। लोमड़ी और भालू ने तय किया कि उसे मेहनत और समझदारी की असली कीमत सिखाई जाएगी। ये लकड़ी इकट्ठा करना आसान नहीं है, लेकिन अब मैं समझ गया हूँ कि मेहनत ही काम आती है। अगर मैंने पहले ध्यान दिया होता तो सब सुरक्षित रहते। मैं पानी भी जमा कर रहा हूँ ताकि सबको पीने को मिले। पहले मस्ती में खो गया था, अब समझ गया हूँ मेहनत का असली मतलब यही है। ये काम आसान नहीं है, लेकिन मैं हार नहीं मानूंगा। अब मैं समझ गया हूँ कि पेट भरने का हक मेहनत से आता है। आज मैं भी तुम्हारी तरह कुछ कर दिखाऊंगा। गधे, तेरा बदलता रूप देखकर अच्छा लग रहा है। तू अब मजाक नहीं उड़ा रहा, बल्कि मेहनत कर रहा है। यही असली रास्ता है। हाँ लोमड़ी, पहले मैं सबको मूर्ख समझता था, लेकिन असल में मैं खुद सबसे बड़ा मूर्ख था। अब मैं हर पल मेहनत करना चाहता हूँ। गधे, ये जज्बा बनाए रखना। हम सबको मिलकर टिके रहना है। तेरी मेहनत अब पूरे झुंड को सहारा दे सकती है। भालू भाई, अब मुझे भरोसा दो, मैं किसी को निराश नहीं करूंगा। तुम सबने जो सिखाया है वो कभी नहीं भूलूंगा। गधे, ये बदलाव देखकर मेरा दिल पिघल गया। अब तू पहले जैसा नहीं रहा। तेरी मेहनत ही तेरा असली साथी है। धन्यवाद बकरी बहन, तूने शुरुआत से मुझे समझाया था। काश मैंने तेरी बात पहले मान ली होती। अब मैं हर पल तेरे शब्द याद रखूंगा। गधे ने मेहनत करना शुरू कर दिया और सबका भरोसा जीत लिया। अब वो समझ चुका था कि मस्ती नहीं, मेहनत ही जीवन का सहारा है। वाह, ये धूप कितनी प्यारी लग रही है। बारिश के अंधेरे के बाद ये उजाला सच्ची राहत है। लगता है जैसे नई जिंदगी मिल गई हो। हाँ गधे, ये सब्र और मोहलत का इनाम है। हम सब ने पहले तैयारी की थी, तभी आज चैन से खा रहे हैं। तू भी अब इस पल का आनंद उठा सकता है। बकरी बहन, मैं मानता हूँ कि मेरी नादानी बहुत भारी पड़ी। अगर तूने आखिरी वक्त मदद ना की होती तो मैं मर ही जाता। तेरा ये उपकार मैं कभी नहीं भूलूंगा। गधे, उपकार की बात मत कर। ये तो दोस्ती और साथ का फर्ज है। मुझे बस खुशी है कि तूने सबक सीख लिया। तो गधे, अब तू हमें मूर्ख कहेगा या समझदार? आज तो खुद मेहनत का स्वाद चख चुका है। शायद अब तो किसी की सलाह हल्के में नहीं लेगा। नहीं लोमड़ी, अब मैं कभी किसी का मजाक नहीं उड़ाऊंगा। तुम सब असली समझदार थे
और मैं ही नादान था। अब से मैं सबकी बात ध्यान से सुनूंगा। गधे, हर गलती इंसान या जानवर को कुछ नया सिखाती है। तूने भी सीख लिया कि भविष्य के लिए तैयारी कितनी जरूरी है। अब ये सीख तुझे हमेशा याद रखनी होगी। हाँ, अब मैं हमेशा पहले से सोचूंगा, आलस और मजाक छोड़कर मेहनत करूंगा। यही मेरी सबसे बड़ी कसम है। बारिश की इस कहानी ने गधे को जिंदगी का सबसे बड़ा सबक दिया। मस्ती भुलाकर उसने समझ लिया कि मेहनत की तैयारी ही असली ताकत है। ऐसी ही कहानियों को देखने के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।